क्या आपकी वॉशिंग मशीन भी खड़-खड़ की आवाज़ करती है चलते वक़्त, जैसे इस वीडियो में कर रही है? आप देख सकते हैं जो गियर बॉक्स की पुली है वो लूज़ हो चुकी है। जब मोटर बेल्ट इसे घुमाती है तो ढीली होने के कारण वो आवाज़ करती है और मोटर बेल्ट की पकड़ भी कम हो जाती है। सबसे पहले बेल्ट को मोटर और गियर बॉक्स की पुली से बाहर निकालें। मैकेनिक आपको गियरबॉक्स की पुली या पूरा गियरबॉक्स ही बदलने को बोलेंगे, जो कि बहुत महंगा आता है। लेकिन मैं सिर्फ ₹1 में आपके गियरबॉक्स को नया बना दूंगा, जिससे आपके नया गियरबॉक्स खरीदने के पैसे बच जाएंगे। सबसे पहले एक चाबी की मदद से पुली के नट को उतारना है। जब तक मैं गियरबॉक्स की पुली को खोल रहा हूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे हिम्मत मिलती है ताकि मैं आपके लिए ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो बनाता रहूँ। बोल्ट निकालने के बाद पुली को बाहर निकालें। आप देख सकते हैं पुली का ऊपर वाला हिस्सा रगड़ खाने की वजह से घिस चुका है, जिसकी वजह से पुली लूज हो चुकी है। अब आपको एक रबर वाशर लेना है। यह वही वाशर है जो हम बाथरूम कनेक्शन पाइप में इस्तेमाल करते हैं। यह आपको हार्डवेयर की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। इसे गियर बॉक्स के ऊपर पुली लगाने से पहले लगाना है, जिससे जो पुली घिसकर लूज हो गई थी वो टाइट हो जाएगी। वाशर लगाने के बाद गियर बॉक्स पर पुली लगाएं। अब वापस से पुली के अंदर बोल्ट डालना है, फिर नट लगाकर टाइट कर दें। चाबी से नट को अच्छे से टाइट कर दें। अब आप देख सकते हैं जो पुली लूज थी वो बिल्कुल टाइट हो चुकी है, बिल्कुल नए गियर बॉक्स की तरह। अब वापस से मोटर और गियर बॉक्स की पुली पर बेल्ट लगाएं। मैं आपको वॉशिंग मशीन चलाकर दिखाता हूँ कि जो खड़ खड़ की आवाज़ थी वो अब नहीं आ रही। अब यह बिल्कुल नई वॉशिंग मशीन की तरह चल रही है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दें।